Hello everyone, my name is Firdaus Rahman and I am your English teacher. And in this video, I am going to explain your first English chapter, which is poem. And the title of poem is Wake Up. The title of poem is Wake Up. So what is the meaning of wake up? Wake up means उठो. What is the meaning of wake up? उठो. अगर आप कभी किसी को उठने के लिए कहते हैं तो उस जगह पे आप वेकअप का यूज़ करेंगे. ओके नाउ, सो बिफोर एक्सप्लेनिंग द चैप्टर आई वुड लाइक टू एक्सप्लेन few hard words of this chapter, as I have already sent you the PDF of hard word, but now in this video I will first explain the hard words. So your first word is lovely. Lovely means very beautiful or attractive. कोई भी ऐसी चीज़ जो कि आपको बहुत ही सुहावनी लगे, बहुत ही खूबसूरत लगे, आकर्षित लगे, वैसी चीज़ को हम लवली कहते हैं. एंड योर अनदर वर्ड इज़ बजिंग. बजिंग मीन्स कंटिन्यूअस हमिंग और मर्मरिंग साउंड. कोई भी ऐसी साउंड जो कि लगातार आए, गूंज हो या फिर भुनभुनाने की आवाज़ हो, उसे हम बजिंग कहते हैं. नाउ द थर्ड वन इज़ स्लीपी. स्लीपी मीन्स रेडी टू स्लीप. जब भी आपको ऐसा महसूस हो कि आपको नींद आ रही है और अगर आप सोने के लिए जाएंगे तो आप तुरंत ही सो जाएंगे, सो उस चीज़ के लिए हम स्लीपी का यूज़ करते हैं. नाउ द फोर्थ वन इज़ हेड. हेड मीन्स द पार्ट ऑफ बॉडी एबव नेक और द लोकेशन ऑफ ब्रेन. हेड को हम ये कह सकते हैं कि हमारे बॉडी का अपर पार्ट जो कि आपके नेक के ऊपर हो, या फिर हम उसे ये भी कह सकते हैं कि आपके वो ब्रेन का लोकेशन हो, जहाँ पे आपका ब्रेन होता है बॉडी पार्ट्स में, तो उसी प्लेस को हम क्या कहते हैं? हेड कहते हैं. नाउ द लास्ट वन इज़ टीनिएस्ट. टीनिएस्ट मीन्स वेरी स्मॉल. बहुत ही छोटे, यानी कि बहुत छोटे चीज़ के लिए हम टीनिएस्ट वर्ड का यूज़ करते हैं. ओके, सो एवरीबॉडी इज़ क्लियर. Okay, now let us come to the poem. Now I am going to explain your poem. So wake up, it's a lovely day. Oh, please get up and come and play. उठो, बहुत ही सुहावना दिन है. ओह प्लीज़ उठो, बाहर आओ और खेलो. Come and play. The birds are singing in the trees and you can hear the buzzing breeze. चिड़िया जो है वो पेड़ पे चहचहा रही है और जितने भी बीज हैं वो बजिंग कर रहे हैं. And you know the meaning of buzzing? Buzzing means continuous humming or murmuring sound. Okay, now the another stanza is wake up, it's a lovely day. Oh, please get up and come and play. उठ जाओ, बहुत ही सुहावना दिन है. प्लीज़ उठ जाओ, बाहर आओ और खेलो. It's much too late to lie in bed. अब बहुत लेट हो गई है, तुम बहुत देर से बेड में सोए हुए हो. सो हरी अप यू स्लीपी हेड. तो जल्दी से उठ जाओ, और तुम्हें देख के बिल्कुल ऐसा लग रहा है कि तुम्हें बहुत नींद आ रही है. तुम्हारा फेस बिल्कुल सोए हुए की तरह लग रहा है. वॉश एंड ड्रेस एंड कम ऑन आउट. उठ जाओ, अपने आप को फ्रेश करो, अपना फेस वॉश करो, ड्रेसअप हो और बाहर आ जाओ. Everyone is up and about. The cow, the horses, the ducks and the sheep. सभी उठ गए हैं और लगभग सभी बाहर आ गए हैं. काऊ भी बाहर आ गया है, हॉर्सेस भी बाहर आ गए हैं, डक्स भी बाहर आ गए हैं, शिप भी बाहर आ गए हैं, यहाँ तक कि द टीनियस चिकन यानी कि चूज़ा. टीनियस चिकन यानी कि चूज़ा. जो छोटे छोटे चूज़े होते हैं उन्हें हम टीनियस चिकन कहते हैं. यहाँ तक कि टीनियस चिकन भी उठ गए हैं और उनकी आवाज़ कैसी आ रही है? चिप चिप, वेकअप, उठ जाओ.
and the writer of this poem is C. Fetcher. Okay, now I think everybody got it. Everybody must write the poem in your copy and everybody must remember it. Okay, thank you.